आज बात करने जा रहे हैं डेली फाइलिन इंजेक्शन। देखो, यह इंजेक्शन खास तौर पे दमा के इलाज के लिए किया जाता है। जैसे कि जब सांस में दिक्कत आ रहा हो या सांस बहुत ज़्यादा फूल रहा हो, फेफड़ों में कुछ इन्फेक्शन हो या ब्रोंकाइटिस हो, तो इन कंडीशन में यह दिया जाता है। या खांसी भी किसी की बहुत ज़्यादा आ रहा हो, नहीं बंद हो रहा हो, तब भी यह इंजेक्शन दे सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो मछली, उल्टी, सिर दर्द, पेट खराब हो सकता है, बेचैनी हो सकता है, किसी किसी व्यक्ति को लगाने के बाद चक्कर आ सकता है या दस्त हो सकता है। यह इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। प्रेग्नेंट स्त्री को अगर दे रहे हैं तो देखो परेशानी हो सकता है, इसलिए डॉक्टर के परामर्श से ही दें। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी यह दुष्परिणाम दिखाई दे सकता है, अगर लेती हैं तो डॉक्टर के परामर्श से लें। लीवर पर दुष्परिणाम हो सकता है, किडनी पर बहुत कम साइड इफ़ेक्ट दिखता है। इन बीमारी में ना लें। जैसे किसी की लीवर पहले से कुछ इलाज चल रहा हो या ख़राब हो तो उस टाइम ना लें, या हार्ट फेल हो तब भी ना लें। पेट में अल्सर हो या मिर्गी हो या ड्रग्स एलर्जी हो तो इन कंडीशन में नहीं लेना है। इन बीमारी से अगर ग्रसित हो तो यह न लें। डोज की बात करें, सुबह शाम एक एक इंजेक्शन ले सकते हैं। यह मार्केट में आसानी से मिल जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए।